نحمده ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وعلى جميع أئمة السلف الصالحين والأولياء والعلماء العاملين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه فأولئك هم المفلحون صدق الله مولانا العظيم محترم مشائخ و علماء کرام اور عشاق و غلامان مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم اور بالخصوص جمیع حاضرین و حاضرات اور سامعین و سامعات, اللہ رب العزت کا شکر ہے جس کی توفیق سے ہم مرکزی جماعت اہل سنت برطانیہ کے زیر اہتمام برمنگم کی اس مرکزی مسجد میں ایک ایسی عظیم الشان کانفرنس میں حاضر ہیں جسے تین عنوان دیے گئے. ایک عنوان مقام مصطفیٰ ہے, دوسرا عنوان اس مقام مصطفیٰ ہی کی ایک شان ہے, ختم نبوت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, اور تیسرا عنوان اس عقیدہ صحیحہ کی صحیح تعبیر ہے اور وہ ہے اہل سنت والجماعت. میں مقام مصطفیٰ اور عقیدہ اہل سنت, ان دو موضوعات کو یکجا کروں گا اپنی گفتگو میں. فرمایا فالذین آمنوا به, جو لوگ اس رسول پر ایمان لائیں گے, وہ ذات حضور علیہ السلام کو امی فرما رہی ہے آپ کے مرتبہ علم کو بتانے کے لیے کہ کسی سے نہیں پڑھا, وعلمہ کا ما علم تکن تعلم, خود اللہ نے آپ کو علم دیا, وکان فضل اللہ علیک عظیما, اور تم ان کو الیٹریٹ کہہ رہے ہو اور ان پڑھ کہہ رہے ہو. یہ مقام علم کا اظہار ہو رہا ہے الامی, اور یہ امی میں اصل کا معنی ہے. قرآن کو ام الکتاب کہتے ہیں, سورہ فاتحہ کو ام الکتاب کہتے ہیں کہ سارے قرآن کے علوم کو ایک سورت میں جمع کر دیا, اس لیے یہ پورے قرآن کی ام ہے. اس طرح اولین و آخرین ساری کائنات کے علم جس ذات میں جمع ہو جائیں وہ ذات امی کہلاتی ہے, اسی طرح جس طرح سورہ فاتحہ قرآن کی امی کتاب. اور مکہ کو ام القرا کہا, مکہ کو ام القرا کہا, یعنی کرۂ ارضی پر سب سے پہلے جس گھر کو جس شہر کو اللہ نے بنایا, جس اصل سے کائنات کی ابتدا ہوئی وہ ام القرا ہے. اسی طرح جس ذات سے اس کائنات خلق کی عالم امر اور عالم خلق سب کی ابتدا ہوئی اور جو نور اول کے طور پر ظہور پذیر ہوا اس کا نام محمد مصطفیٰ ہے, اس کو امی کہتے ہیں. یعنی مکہ اس لیے امی ہے شہروں میں کہ اس سے ساری کائنات پھوٹی, اور تاجدار کائنات اس لیے امی ہیں کہ اس سے سارے انبیاء کی نبوتیں پھوٹی, سب کی رسالتیں پھوٹی,
इंसानियत के कमाल फूटे, सारी कायनात खल्क वजूद हुजूर के नूर से फूटा। ये असलुल कायनात हैं, असलुल कायनात हैं। इसलिए कहा इसको आम रसूलों और नबियों की तरह न समझना, ये अन्नबियुल उम्मी है कि इसके चश्मे से सब कुछ फूटा है। ये असल नबुव्वत है, ये असल रिसालत है, ये अव्वलुल अंबिया है, ये अव्वलुल रसूल है, सब इसमें से निकले। तो जिसको अव्वलुल अंबिया और अव्वलुल रसूल बनाया, तो हकीकत ये है कि जो अपनी हकीकत में अव्वल हो वही आखिर हुआ करता है। जो हकीकत में अव्वल हो वही आखिर होता है, उसमें बादियत नहीं होती। तो जिस तरह उसने अपनी जात को हुवल अव्वलो वर आखिर की शान दी, हुवल अव्वलो अव्वलियत और आखिरियत उसकी अपनी जात के लायक बनाई, फरमाया महबूब वही शान आपको दी है, आपको उम्मी बनाया ताकि हुवल अव्वल की शान जाहिर हो जाए कि हर शय की असल मुस्तफ़ा हैं, और आपको खातमुन नबीजीन बनाया ताकि आखिर भी आप ही साबित हो जाए। ये मुहल्लिल भी हैं, मुहर्रिम भी हैं, ये सिर्फ शारेह नहीं, ये शारेह हैं। कुछ कह दें तो वो शरीयत बन जाए, मना कर दें तो शरीयत बन जाए, जिस ढब से खड़े हो जाएं वही शरीयत सुन्नत बन जाए, जिस ढब से बैठे वो शरीयत हो जाए, जिस ढब से चलें वो शरीयत हो जाए, अगर मुस्करा दें वो शरीयत हो जाए, कह दें शरीयत हो जाए, रुक जाएं शरीयत हो जाए। ये वो जात है, वो नबी जिनका उठना बैठना बोलना चलना कलाम सुकूत हरकात और सकनात हर हर अंग और हर हर डंग उससे खुदा का दीन बनता है, उससे खुदा का दीन बनता है। लिहाजा और फरमाया वह युहिल्लु लहुम अत्तय्यिबात, पाक चीजों को हलाल कर देते हैं। अब यहां एक नुक्ता जहन में रख लें, अगर वो पहले ही तय्यब हैं, अगर वो पहले ही तय्यब थी तो उनको हलाल करने की जरूरत क्या? तय्यब तो पहले हलाल होता है। وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ, और अगर वो पहले ही पलीद हैं तो उन्हें हराम करने की जरूरत क्या? पलीद पहले ही हराम होती है। अब कुरान ने क्या कहा, फरमाया अशिया की अपनी असल और माहियत में मत जाओ कि वो तय्यबात में से हैं या खबाइस में से हैं। इस रसूल का फैसला शरीयत होगा, इसलिए ये नहीं फरमाया वयुहिल्लु तय्यबात, क्या फरमाया? नहीं फरमाया कि तय्यबात को हलाल करते हैं। वो लाख तय्यब होती फिरे जब तक जुबान मुस्तफा से न निकले कि ये हलाल है, वो हलाल हो नहीं सकती, वो तय्यब होकर भी हलाल नहीं हो सकती। लाख पलीत होती फिरे जब तक जुबान मुस्तफा न कह दे कि ये हराम है, कोई शय हराम हो नहीं सकती। तो हिल्लत और हुरमत किसी शय की असल माहियत पर उसका मदार नहीं कि वो तय्यब है या खबीस, मदार हिल्लत और हुरमत का जुबान मुस्तफा पर है। अरे जिसे हलाल कह दे वो हलाल है, जिसे हराम कह दे वो हराम है। तो गोया शरीयत जानना हो तो मुस्तफा के लबों को देखा करो, लब जो कह दे वही शरीयत बन जाती है। आका ने जिस शय को फरमा दिया ये इस्लाम है, वो इस्लाम हो गया। ये नुक्ता समझें, आका ने जिस किताब को फरमा दिया, जिस किताब को, ये कुरान है, बस वो कुरान हो गया। हमारे पास कुरान के कुरान होने की और शहादत क्या है? ये मुकाम मुस्तफ़ा। अगर मुकाम मुस्तफ़ा नहीं समझोगे तो मुसलमानी कभी सही नहीं होगी। इसी चीज ने उम्मत को मार डाला है। गार हीरा से उतरे मेरे आका, और आते ही इकरा बिस्म रब्बिकल्लज़ी खलक, खलकल इंसान मिन अलक, इकरा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लमा बिल कलम अल्लमल इंसान मा लम यअलम, पांचों आयतें सुना दी। पूछा आका ये क्या है? कुरान खत्म हो गया यहां पर, पहली वही।
आका ये क्या है, मेरे आका ने फरमाया ये कुरान है, ये जो जुमला फरमाया ये कुरान है, जिसको मानने वाले मुसलमान हो गए और न मानने वाले काफिर रहे, ये जुमला कुरान है या हदीस है? बोलिए, हदीस रसूल है ना कि ये कुरान है। तो जिन्होंने मान लिया तो उन्होंने कुरान का कुरान होना पहले माना या हदीस मुस्तफा का सच्चा होना पहले माना? उन्होंने पहले क्या माना? सुने, मैं समझाना चाहता हूं मुकाम मुस्तफा। उन्होंने पहले क्या माना? आज लोग तकरार करते हमें कुरान काफी है और किसी हदीस और सुन्नत की हाजत नहीं, ऐसा कहने वाला बदतरीन काफिर और मुल्हिद है। तो खुदा का एक होना यह खबर है, तो मुखबिर कौन है? मुखबिर कौन है? अर रसूल नबील उम्मी, आका अलैहिस्सलाम मुखबिर हैं। तो मुझे बोलिए, अगर खबर पर यकीन करना हो तो खबर पे डायरेक्ट यकीन होता है या पहले मुखबिर पर यकीन होता है? पहले मुखबिर को सच्चा मानते हो, तब उसकी दी हुई खबर को मानते हो। खबर तौहीद है और मुखबिर की शान रिसालत है। मुखबिर मुस्तफा है और खबर जिसकी दी जा रही है वो खुदा है। मुकाम मुस्तफा ये है कि खुदा को वही मानता है जो पहले मुस्तफा को मानता है। अगर किसी की तबीयत में बोझ आए तो फतवा मुझ पे जो चाहे लगा दे, मगर बात दलील से कर रहा हूं, दलील से सुनूंगा। खुदा को सिर्फ वही मानता है जो पहले मुस्तफा को मानता है। यह है रिसालत और तौहीद का ताल्लुक। तौहीद उसकी वहदानियत और उसका होना, न किसी ने देखा न सुना न चखा न छुआ। सही बुखारी और मुस्लिम में मुत्तफक अलैह हदीस है। मुकाम मुस्तफा सहाबा कराम के अकीदे से समझो। आका इशारा फरमा के कहते हैं ये कौन सा शहर है? क्या सहाबा कराम 1,25,000 सहाबा हैं? हिज्जतुल विदा है, उनको मालूम नहीं था कि ये मक्का है? बोलिए, किसी एक सहाबी ने नहीं कहा या रसूलल्लाह ये मक्का है। ये है सहाबा का अकीदा और ये है अदब। 1,25,000 सहाबा से पूछ रहे हैं ये कौन सा शहर, एक ने जवाब में नहीं कहा या रसूलल्लाह ये मक्का है। जिसमें जसारत ना हो वो अकीदा सहाबा का अकीदा होता है। जुबान चुप हो गई, जिसमें निरादब और सुकूत हो वो अकीदा सहाबा का होता है, उसको अहले सुन्नत का अकीदा कहते। सहाबा ने मालूम है क्या कहा? वल्लाहु आलम व रसूलु। है काबा सामने, वहीं से आए हैं, तवाफ करके आए हैं, 3 दिन पहले वहीं से आए हैं, वहीं से एराम बांध कर आए हैं, वहीं से एराम बांध कर आए हैं। कहते अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है। कोई जवाब न दिया। फिर आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया ये कौन सा महीना है? हज कर रहे हैं हज। ये को मैं अपनी तरफ से नहीं सुना रहा कोई खबर, बुखारी मुस्लिम की मुत्तफक अलैह हदीस है और कई तुरक से बुखारी मुस्लिम ने कई बार रिवायत की है, मुत्तफक अलैह। और मुत्तफक अलैह से जो साबित हो वो खबर और इल्म कती होता है, कुरान की नस की मानिंद। फिर पूछते हैं आका अलैहिस्सलाम ये कौन सा महीना है? भाई एराम बांध के खड़े हैं, मीना में अरफात से आए हैं, मीना में हज हो रहा है, तो नहीं मालूम कि या रसूलल्लाह ये हिज्जतुल विदा है? किसी एक सहाबी ने नहीं किया आका, ये हिज्जतुल विदा है। वल्लाह व रसूल आलम, अल्लाह और अल्लाह का रसूल ही बेहतर जानते। ऐसे हाथ जोड़ दिया आका, हुजूर आप ही बेहतर जानते, आप ही बेहतर जानते। अकीदा सहाबा के अमल से लो। फिर आका अलैहि सलाम फरमाते हैं आज कौन सा दिन है? आपने भी हद कर दी ताकि क्यामत तक लोगों को अकीदे की समझ आ जाए। हम क्या जख मारते फिरते हैं? अगर अकीदा सहाबा से ले लें सारी फिरका बंदियां खत्म हो जाएं। जो डॉक्टर साहब कह रहे थे ना कि उम्मत एक जगह हो जाए, एक जगह हो सकती है उम्मत,
मगर पहचानो के नुक्ता इर्तिकाज क्या है, वो एक नुक्ता क्या है जिस पर जमा हो जाएं, हम उस नुक्ते की तलाश में सरगर्दा हैं। उसकी मारिफत चाहिए। तो फरमाया आज कौन सा दिन है? नहीं मालूम कि मीना में खड़े हैं, कुर्बानी होने वाली है, कल अरफात से चले, रात मुजदलिफा गुजारी, एक सहाबी 1,25,000 सहाबा में से नहीं कहता या रसूलल्लाह आज 10 ज़िलहज, कोई नहीं कहता। अल्लाह व रसूल आलम का सुनया तू जान, सुनया सब कुछ तेनू पता, सुनया सानू कुछ नहीं पता, तू जान। ये आका का ये सहाबा ने जो 23 बरस तरबियत फरमाई उन्हें ये अकीदा अदा किया। ये बात हो गई। अब उसके बाद यही हदीस मुत्तफ़क़ल है दूसरी रिवायत पे, किसी ने उनसे पूछा, ये बुखारी और मुस्लिम की, ये भी मुत्तफ़क़ल है, किसी ने पूछा कि तुम्हें पता था कि ये मक्का है, तुम्हें इल्म था कि ये ज़िलहज्जा है, तुम्हें इल्म था कि आज ये यौम नहर है, और तुम बोले क्यों नहीं, बताया क्यों नहीं? कुर्बान जाए सहाबा कराम को, उन्होंने जवाब दिया, वो सुन लो, वहां से अकीदा, अकीदा अहले सुन्नत सहाबा से इस तरह लिया गया है, इस्लाम का अकीदा इस तरह आया है, जो इससे हटकर जो कुछ है वो बिदात और खराफात हैं और वो दलालात हैं, जो इससे हटकर वो गुमराहियां हैं। तो पूछा आपने, पता था, क्यों जवाब नहीं दिया? सहाबा कराम कहने लगे खुदा की कसम पता था ये मक्का है, बोले इसलिए नहीं कि मालूम नहीं था कि यार का मंशा क्या है, मालूम नहीं था हुजूर का मंशा क्या है, हम मक्का कह देते हुजूर उसका कोई नाम बदल देते, कोई और नाम दे देते। अब ये बात बड़ी समझने वाली है, सहाबा जब ये कह रहे हैं, ये बड़ा ख़ास नुक्ता उलमाए कराम के लिए और मुदर्रसीन के लिए, जब सहाबा कराम बुखारी मुस्लिम में रिवायत के मुताबिक मुत्तफ़क़ल है, जब कह रहे हैं कि हम बता देते हुजूर नाम बदल देते तो वही हो जाता जो फरमा देते हैं, जब ये जवाब दे रहे थे उन्हें कुरान की वो आयतें याद नहीं थी, अव्वलु बैतिन वुदिया बिबक्का, कि ये मक्का शहर है, हाय हाय हाय, उन सहाबा को नहीं मालूम था कि कुरान इस शहर को मक्का कह चुका है, अरे कुरान इस शहर को मक्का कह चुका है, जानते हुए कि कुरान ने डिक्लेयर कर दिया ये मक्का, फिर इस्तेमाल हो रहा है कि हम मक्का कहें हुजूर नाम बदल दें, तो भले कुरान में आ गया था, अगर हुजूर ने कह दिया ये मक्का नहीं आज से ये मदीना है, उसका नाम मदीना हो जाए। पूछा तुम्हें मालूम था इहराम बांधे हुए हज कर रहे हो कि ये महीना ज़िलहज्जा है, क्यों नहीं बोले? अर्ज करने लगे पता था ज़िलहज है, बोले इसलिए नहीं कि पता नहीं यार का मंशा क्या था, हम ज़िलहज्जा कहते हुजूर कह देते नहीं आज से मुहर्रम है, तो खुदा की कसम ये मुहर्रम हो जाता, ये क्यों नहीं बताया कि आज ईद का दिन है, नहर का कुर्बानी का दिन है, मालूम था हम ये लेते हुजूर इसे कोई और दिन करार दे देते, जो जुबान से निकल जाता वही शरीयत बन जाती, इसलिए हम नहीं चाहते थे कि मंशा यार का क्या है, मंशा हमारा हुजूर के मंशा से टकरा ना जाए, सब कुछ कुरान के जरिए इल्म है, मगर तब भी जोयाई की जसारत नहीं करते हैं। यह है मुकाम मुस्तफ़ा जिसकी मारिफत सहाबा को थी, इस मुकाम की जगह हो जिस अकीदे में, तब वो ईमान बनता है, वरना निरी बेईमानी है, निरी बेईमानी। तो समझने वाली बात है तौहीद, कुल वल्लाह वहद, सूरह तौहीद ने नुक्ता समझा दिया कि अल्लाह अल्लाह होकर नबी के वास्ते के बगैर अपने बंदों से बात नहीं करता, अल्लाह अल्लाह होकर नबी के वास्ते और वसीले के बगैर अपने बंदों से बात नहीं करता, और नादानों तुम बंदा होकर नबी के वास्ते वसीले के बगैर खुदा से बात करते हो। वो रब जो कादिर मुतलक है,
वो खुदा होकर बंदे से कलाम नहीं करता, जब कलाम करना चाहे नबी को वसीला बनाता है, वास्ता बनाता है। यही माना रिसालत है। वो खुदा होकर डायरेक्ट बात नहीं करता, आप बंदे होकर नबी का वसीला छोड़ के डायरेक्ट खुदा तक पहुंचना चाहते हैं, ये तौहीद के खिलाफ है। कायदा कुलिया ये है कि अगर हुजूर की जात से, बड़ी खास बात बता रहा हूं, हुजूर की जात से ताल्लुक अगर इल्म और नजर का हो और फिक्र का मारिफत का हो, तो अक्ल और इल्म और नजर का ताल्लुक रख के कोई मोमिन नहीं बनता। मोमिन तब बनता है जब दिल जुड़ जाए मुस्तफा के साथ, तस्दीक कल्बी हो जाए। तस्दीक शरी कहते हैं रबते कल्बी को, दिल की गांठ बद जाए मुस्तफा के कदमों से। तस्दीक शरी तब बनती है कि रबते कल्बी पैदा हो जाए, दिल मानने लगे। और दिल मानने को आए, बड़ा अलिफ बे भी ना आता हो तब भी दिल क्या है मानने। हाय हाय, बिलाल हबशी, उसने कौन सी इल्म और मंतिक की किताबें पढ़ी थी, मगर उस जैसा ईमान किसी आलिम का होगा। अब ये ईमान की बहस थी, अब यही बात अकीदे में सुना दूं। अकीदा के एतबार से, अकीदा अक्द से है, इसका माना तौसीक और अर्रब तो बिलकुव्वा, मजबूती से गांठ बांध देना। तौहीद मा बहल इश्तिराक, अकीदा आखिरत मा बहल इश्तिराक, अकीदा रिसालत उमूमी मा बहल बहल इश्तिराक। इम्तियाज कहाँ है जिससे मुसलमान मुसलमान निखर के सामने आ जाए मुसलमान होना, और कोई और उसका मुश्तरक नजर ना आए। वो सिर्फ शान रिसालत मुस्तफ़ा है जो मुसलमान को मुमताज कर देती है सब मजाहिब से, सब अकायद से मुमताज कर देती है। नुक्ता इर्तिकाज अगर मुसलमानों को इकट्ठा करने का हमने तलाश करना है, तो अकीदा मुकाम मुस्तफ़ा पे इकट्ठा होना होगा, अजमत शान मुस्तफ़ा पर इकट्ठा होना होगा। न तौहीद मुसलमानों को इम्तियाज देती है, न अकीदा आखिरत देता है, न रिसालत उमूमी का तसव्वुर देता है, फकत अजमत और शान मुस्तफ़ा। ये इम्तियाज इस्लाम है, ये इम्तियाज इस्लाम है। वो नहीं मानते, सब चीजें उनमें थीं। आप कुरान मजीद सूरह बकरा को पढ़िए, आले इमरान को पढ़िए, आयात कुरान मजीद की, कुरान तारीफें करता है उनकी, कहता है कि आना रातों को कयाम करते हैं अहले किताब। कुरान ने कहा सब अहले किताब एक जैसे नहीं होते भाई, कुरान ने कहा सबको बुरा न कहो, ये कुरान अल्लाह फरमा रहा है, सारे एक जैसे, बड़े बड़े ईमानदार भी हैं, ये कुरान कह रहा है, सुनते आइए जरा। कुरान कहता है सब एक जैसे नहीं, रातों को उठकर कयाम करने वाले भी हैं। कुरान कह रहा है यहूद व नसारा का, सब एक जैसे नहीं, सजदा रेज होकर मेरी आयतें तिलावत करने वाले भी हैं। सब एक जैसे नहीं, सातवें पारे की पहली आयत, जब हक की बात सुनते हैं तो आंखें बरसने लग जाती हैं, आंखें डुबडुबाती हैं, रोने वाले भी हैं, तकवा इख्तियार करने वाले भी हैं। ये सारी तारीफें होती गईं, मुशरिक निकल गए थे, जो बुरे थे उनको निकाल दिया, कचरा निकाल दिया। आप बात को समझ गए ना, मगर कहा कि कुछ ऐसे भी हैं जो सही अकीदे पर आ रहे हैं, रातों का कयाम करते, आयतों की तिलावत करते, मेरी मारिफत की बात सुनते तो उनकी आंखें रिमझिम रोती हैं, ऐसे भी हैं। ये सब तारीफें होती चली आ रही थी, यकलख ताजदार कायनात की बेसत हो गई। ये सारी तारीफों वालों को कहा मेरे महबूब को मानो, जिन्होंने नहीं माना उनके सजदे भी गए, उनके क्याम लैल भी गए, उनको खुदा का नाम सुनकर उनका रोना भी गया, अमानत और दयानत भी गई, तकवा भी गया, खौफ खुदा भी गया। कहा ये सब कुछ मेरे लिए था, मैं सब कुछ रद्द करता हूं, जिसके लिए मैं हूं तुम उसको नहीं मानते, मेरे महबूब को नहीं मानते। सूरह मायदा की पहली आयत, इरशाद फरमाया या अय्युहल्लज़ीन आमनू औफू बिल उकूद, जो तुमने वादे पक्की गांठ की तरह मुझसे बांध लिए हैं ना, उनको पूरा किया करो।
اللہ پاک نے فرمایا جو پکے وعدے کر لیے میرے ساتھ اور گانٹھ کی طرح باندھ لیے ہیں وہ پورے کرو, وعدے پورے کرو. اب وعدے تو عمر گزر گئی نا سنتے کہ اوفو بالعقود سے مراد وعدوں کو پورا کرو. آج یہ بھی کوئی نئی بات بھی سن لیں, یہ عقود کیا ہیں؟ عقد عقیدہ سے ہے, اس کی جمع عقود. تفسیر ابن جریر طبری کوٹ کر رہا ہوں, جو سب سے پہلی امت محمدی میں سب سے پہلی جامع تفسیر, جامع تفسیر. اور سب ائمہ و مفسرین نے تفسیر بالماسور میں جنہوں نے تقیہ ان پر کیا, باقیوں کی تو مختصرات تھیں. وہ امام ابن جریر طبری روایت کرتے ہیں کہ وہ جو اوفو بالعقود ہے اس سے مراد یہ ہے, بل ھذہ الآیہ امر من اللہ تعالی لاہل الکتاب بالوفاء بما اخذ به میثاقهم من العمل بما فی التوراۃ والانجیل فی تصدیق محمد صلی اللہ علیہ وسلم. فرماتے ہیں کہ اس میراد سے مراد کے اپنے جو وعدے پکے باندھ لیے اس کو پورا کرو. فرمایا وہ جو عقیدہ شان مصطفیٰ تھا اس وعدے کو پورا کرو, جب میرا محبوب آ جائے ان کی شان کے ڈنکے بجانے. یہی اکرمہ نے بیان کیا, یہی سعید ابن جبیر نے بیان کیا, یہی اسدی الکبیر نے بیان کیا, یہی حضرت مجاہد تابعی نے بیان کیا, یہی عبداللہ ابن عباس نے بیان کیا, ابن جریر تھا, یہ ابن جریج نے بیان کیا اور کہا کہ اللہ پاک نے اللتی احتوہا علیکم فی شان محمد صلی اللہ علیہ وسلم, جو میں نے شان مصطفیٰ کے چرچے کرنے کا تم سے وعدہ لیا اس کو پورا کرنا. یہ امام قرطبی نے بیان کیا, یہ امام بغوی نے بیان کیا, یہ طبری نے بیان کیا. آپ کتب تفسیروں کی اٹھا کے مطالعہ کریں تو پتہ چلے کہ عقیدہ کون سا ہے جو 1400 سال میں بیان ہوا ہے. یہ کسی نے آج کے دور میں نہیں کھڑ لیا. تو عقیدہ اور عقد جو ہے وہ اللہ نے تو پہلے سے وعدہ لے لیا تھا, پہلے سے وعدہ لے لیا تھا کہ تاجدار کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان بھی لانا اور ان کی شان کے ڈنکے بھی بجانا. جو ڈنکے نہیں بجائے گا, جو ان کی شان کے ڈنکے نہیں بجائے گا وہ مجھ سے دھوکہ کرے گا, اللہ فرماتے میرے وعدے کو توڑے گا. تو گویا عقیدہ مقام مصطفیٰ کا آج اہل سنت کا نہیں, یہ عقیدہ جمیع انبیاء اور ان کی امم کا تھا, جمیع انبیاء اور ان کی امم کا تھا. اب آپ کے ذہن میں سوال آ سکتا ہے کہ قرآن مجید نے جو بات کی کہ ڈنکے بجانا اور ان کو بیان کیا گیا, کیا اس کا ثبوت آج بھی ملتا ہے بائبل میں؟ تو یہ آج کی بائبل کوٹ کر رہا ہوں کہ کیا ڈنکے بجانے. تو یہ میرے ہاتھ میں ہولی بائبل ہے اور اس کے اندر گوسپل ہے, انجیل مارک کی, مارک کی بائبل. اس میں پہلے تو حضرت یحییٰ علیہ السلام کہتے ہیں, وہ فرماتے ہیں جان اناؤنسڈ سم ون از کمنگ سون ہو از گریٹر دین می اینڈ سو مچ گریٹر دین آئی ایم ناٹ ایون وردی ٹو اسٹپ ڈاؤن لائک اے سلیو اینڈ ان ٹائی دا اسٹیپس آف ہز سینڈلز. فرماتے ہیں کہ کوئی آنے والا آ رہا ہے اور ان کی شان اتنی بلند ہے کہ میں ان کا غلام بننے کے بھی قابل نہیں اور ان کے جوتوں کے تسمے کھولنے کا بھی قابل نہیں, ان کے جوڑوں نالین کے تسمے کھولنے کے بھی قابل نہیں. یہ مارک اور اس کی جو ورس ہے وہ نمبر 3 ہے, ورس نمبر 1:7. اچھا پھر وہ بیان کرتے ہیں بٹ سم ون از کمنگ سون ہو از گریٹر دین آئی ایم so much greater than I am not even worthy to be a slave and untie the straps of his sandal. یہ لیوک اس کا حوالہ آیت ان کی 3 اور 3 کے بعد اس کا نمبر 15. اسی طرح یہ بیان ہو رہا ہے اور پھر وہ بیان کرتے ہیں یو آلسو مسٹ بی ریڈی. پھر سیدنا عیسیٰ علیہ السلام بیان کرتے ہیں, یہ بائبل ہے یاد رکھ لیں اور گوسپل, اس کو ریڈ اینڈ بلیک کہتے ہیں. جو عیسیٰ علیہ السلام کے کلمات ہیں ان کے کلمات سرخ انک میں لکھے گئے ہیں, جو ان کے کلمات جو بقایا ہیں وہ بلیک میں ہیں. جہاں سرخ کلر ہو وہ عیسیٰ علیہ السلام کے کلمات ہیں اکارڈنگ ٹو بائبل اینڈ گوسپل. اچھا گوسپل میں عیسیٰ علیہ السلام فرماتے ہیں اب یہ جو وعدے لیے گئے تھے لَتُبَيِّنُنَّهُ, اب وہ وعدے قرآن سے سن چکے, اب آج کی بائبل بیان کر رہی ہے. کہتے ہیں یو آلسو مسٹ بی ریڈی آل دا ٹائم
for the son of man will come when least expected. अब बाज़ लोग मुराद लेते हैं, चूँकि वो अहबाब के से मुराद ईसा अलैहि सलाम है, तो ईसा अलैहि सलाम को वो सन ऑफ मैन नहीं मानते, उनको तो सन ऑफ गॉड मानते हैं। अगर वो सन ऑफ मैन मान लें तो सारा अकीदा ही ख़त्म हो गया ना उनका। वो हज़रत ईसा अलैहि सलाम को, यसू मसीह को सन ऑफ मैन नहीं मानते, उनको सन ऑफ गॉड, पूरी गॉस्पल में हर जगह उनका जिक्र सन ऑफ गॉड का आता है। अब ईसा अलैहि सलाम खुद फरमा रहे हैं, फरमाया फॉर द सन ऑफ मैन विल कम व्हेन लीस्ट एक्सपेक्टेड, तैयार रहो, खुदा का बंदा आ रहा है। ये ईसा अलैहि सलाम फरमा रहे हैं कमिंग ऑफ सन ऑफ मैन, इसका टाइटल ये है कमिंग ऑफ सन ऑफ मैन। और फिर यही चीज, फिर आप कहते हैं इफ यू लव मी ओबे माई कमांडमेंट्स एंड आई विल आस्क द फादर एंड ही विल गिव यू अनदर एडवोकेट हु विल नेवर लीव यू। अगर मेरा कहना मानो तो मैं अर्ज करूंगा खुदा मेरे बाद एक तुम्हारा तुम्हें नया मददगार अता करेगा, जो खुदा के हुजूर तुम्हारी वकालत और शफात करेगा। एंड ही विल नेवर यूज लीव यू, वो खातमुन नबीयीन होगा, कयामत तक उन्हीं की नबूवत और रिसालत रहेगी। ये खत्म है नबूवत, ही विल नेवर लीव यू, कयामत तक उसी की नबूवत और रिसालत रहेगी। एंड ही इज द होली स्पिरिट हु लीड्स इनटू ऑल ट्रुथ। फिर बयान करते हैं एंड रिमेंबर माय वर्ड्स आर नॉट माय ओन, व्हाट आई एम टेलिंग यू इज फ्रॉम द फादर हु सेंट मी, आई एम टेलिंग यू दीज थिंग्स नाउ व्हाइल आई एम स्टिल विद यू, बट व्हेन द फादर सेंड्स द एडवोकेट, मेरे बाद जब उस नए तुम्हारी वकालत और शफात करने वाले को भेजेगा, एज माई रिप्रेजेंटेटिव दैट इज द होली स्पिरिट, ही विल टीच यू एवरी थिंग एंड विल रिमाइंड यू ऑफ एवरी थिंग आई हैव टोल्ड यू मुसद्दिकल्लिमा बैन यदै, जो कुछ हम पहले बयान कर गए वो उनकी तस्दीक कर देंगे। अब ये जो बात है ये है, एक बाइबल के अल्फाज मुख्तलिफ होते हैं, यहाँ एडवोकेट का लफ्ज आया। ये बाइबल बड़ी मारूफ है स्टैंडर्ड, जो जेम्स वर्शन है, किंग जेम्स वर्शन, उसमें जो लफ्ज़ आया है वह यादव अनहम इसरम व लगला लती कानत अलैहिम, जो तुम्हें निजात दे देगा, तुम्हारी मदद करेगा। इसके अंदर वो बयान करते हैं कि वो देयर कमिथ एंड माइटर देन आई आफ्टर मी द लैचेट ऑफ होज शूज आई एम नॉट वर्दी टू स्टुप डाउन एंड अनटाई। आगे कहते हैं कि वो जो आएंगे वो कम्फर्टर होंगे, जो बोझ तुम पर लदे हुए होंगे उन बोझों को उतार देगा। ये जॉन वर्स 14 चैप्टर और वर्स 9, उसमें कहते हैं दीज थिंग्स हैव आई स्पोकन ऑन टू यू बींग येट प्रेजेंट विद यू, बट द कम्फर्टर, तुम्हारे बोझ उतारने वाला, तुम्हारी जंजीरों को तोड़ने वाला, तुम्हें आज़ादी दिलाने वाला, रहमत करने वाला, कम्फर्टर विच इज़ द होली गोस्ट हुम द फादर विल सेंड इन माई नेम, ही शेल टीच यू ऑल थिंग्स एंड ब्रिंग ऑल थिंग्स टू योर रिमेम्बरेंस व्हाटसोएवर आई हैव सेड टू यू। उनको आकल इस्लाम को वर्ल्ड कम्फर्टर यूज़ किया है, ये जो यादव अनहुम इसरम लगलाल अदलती कानत अलैहिम, इस माना से। तो गोया पहले अम्बिया में भी यही सूरत थी कि अकीदा आकल सलाम पर ईमान रखने और हजूर के डंके बजाने का था। अब जो बात कहना चाहता हूँ वो ये कि जब आका नहीं तशरीफ़ लाए थे, पहली उम्मतों का भी मोमिन होना उसकी शर्त थी कि मुस्तफ़ा के डंके बजाओ, मुस्तफ़ा पर ईमान लाओ, मुस्तफ़ा की ग़ुलामी का पटा गले में डालो, मुस्तफ़ा की अजमत की मारिफत रखो। जब आका की आमद से पहले भी मेयार ईमान और मेयार अकीदा मुकाम मुस्तफ़ा था और शान मुस्तफ़ा थी, सो यही अकीदा क़यामत तक है। अब सुनिए, आज भी अकीदा उसी का सही है जिसे मुकाम मुस्तफ़ा की मारिफत सही है। आका अलैहिस्सलाम ने इस अकीदे को बरकरार रखा, इस अकीदे को बरकरार रखा। और किस तरह, ये मैं हदीस पाक अर्ज कर रहा हूँ, बड़ी तवज्जो से ये बात सुनने वाली, आपने सुन रखा है, यानी आका की आमद से पहले भी अकीदा मुकाम मुस्तफ़ा का और मरने के बाद भी अकीदा मुकाम मुस्तफ़ा का, तो हम जाते कहाँ हैं और कौन सा नुक्ता तलाश करते हैं एक होने का। अव्वल भी मुकाम मुस्तफ़ा,
यही ईमान था। और मरने के बाद कब्रों में भी ईमान मुस्तफ़ा, अजमत मुस्तफ़ा, मारिफत मुकाम मुस्तफ़ा, यही ईमान होगा। अगर इस पर कोई कमी कजी और इफ्स और बट्स हैं तो पहले लोग भी धक्के मार के निकाल दिए गए दायरे ईमान से, आज के ज़माने भी लोगों को निकाल दिया जाएगा। न दुनिया में काम आएगा वो अकीदा, न कब्र और आखिरत में काम आएगा। अब आइए, आपने कुरान भी सुन लिया, बाइबल भी सुन ली, अब हदीस नबवी पर आ जाइए। आप सब ने सुन रखा है ना कि कब्र में तीन सवाल होंगे, बोलिए, सुन रखा है ना। आज आपको एक नई बात बताते हैं, उलमाए कराम को मालूम है, आपको बता रहे हैं, कब्र में तीन सवाल होंगे। ये हदीस बड़ी तवज्जो से सुने, ये अहले इल्म के लिए और अहले जो तालिबान इल्म हदीस हैं उनके लिए। हज़रत बरा बिन आज़िब, मैं तीन चार हदीसें बयान करूँगा, हज़रत बरा बिन आज़िब रावी हैं, और याद रख लें कि कब्र में तीन सवाल होंगे, क्या मर रब्बों का, तुम्हारा रब कौन है, दूसरा सवाल मा दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है, तीसरा सवाल मा कुंत तकूलुफी हाज़र रजुल मोहम्मद, हुज़ूर अलैहिस्सलाम का चेहरा पाक देखेंगे कि इनके बारे में अकीदा क्या था। तीन बताए जाते हैं ना, मैं आपको वसूक के साथ कह रहा हूँ, तयक्कुन के साथ कह रहा हूँ, और ज़िम्मेदारी के साथ कह रहा हूँ, ये तीन सवाल न बुखारी में है न मुस्लिम में है। ये तीन सवाल न सही बुखारी में हैं, सबसे बड़ी कुतुब हदीस की कौन सी हैं, बुखारी और मुस्लिम दोनों में नहीं हैं। ये हैं हज़रत बरा बिन आज़िब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हदीस के रावी हैं, ये अबू दाऊद में है और दीगर कुतुब में हैं, जो सही बुखारी मुस्लिम के बाद निचले दर्जे की किताबें उनके बाद, तो सुनन अबी दाऊद में है, मुसनद अहमद बिन हम्बल में है। उसमें फरमाया कि जब आप मैयत को दफना देते हैं और उसके बाद फिर फरिश्ते आते हैं, मैं मुख्तसर कर रहा हूँ ताकि ज़्यादा चीज़ें बयान हो सकें, वो आके पूछते हैं या हाजा मर रब्बुक, ए बोल तुम्हारा रब कौन है, मा दीनुक तुम्हारा दीन क्या है, व मा नबीयुक और तुम्हारा नबी कौन है। फिर आगे जो मुसलमान मोमिन है वो जवाब देता है। ये हदीस बरा बिन आज़िब रावी हैं और दीगर कुतुब से है, मगर मैं आपको बता रहा हूँ ना बुखारी में ना मुस्लिम में, उनसे निचले दर्जे की कुतुब हदीस सहा में और दीगर कुतुब में हैं। समझ गए बात, इसका हवाला दे दिया मैंने आपको। अब आप आ जाइए, बुखारी और मुस्लिम क्या कहती है, सही बुखारी और सही मुस्लिम वो बताती है कि कब्र में एक ही सवाल होगा। क्या बात, मैं तीनों सवाल मानता हूँ, मेरे बारे में कोई नया अकीदा ना समझ लें अपना, मैं तीनों मानता हूँ, मगर मैं बता रहा हूँ कि ये तीन सवाल न सही बुखारी में है न मुस्लिम में है, सहीहैन से निचले दर्जे की किताबों में है, सुनन अबी दाऊद और दीगर कुतुब में। इमाम बुखारी ने तीन सवालों की रिवायत नहीं बयान की, इमाम मुस्लिम ने तीन सवालों की हदीस को रिवायत नहीं किया। वो क्या कहते हैं, इमाम बुखारी और इमाम मुस्लिम से बड़ा इमाम तो हदीस में कोई नहीं, बोलिए, वो कहते हैं एक ही सवाल होगा। अब टकराव आ गया बुखारी और मुस्लिम की सहीहैन की रिवायत में और निचले दर्जे की कुतुब सिहा की रिवायत में टकराव आ गया, मगर टकराव नहीं, फिर तत्बीक करेंगे, जोड़ेंगे माना को। बुखारी और मुस्लिम कहते हैं कि तीन सवाल का जिक्र कोई नहीं उनकी रिवायत में, एक ही सवाल होगा। अनस इब्न मालिक रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते, इन्नल अब्द इज़ा वुदिया फी क़ब्र व तवल्ला अन्हु असाबुहु إنه ليسمع قرآن عالم أتاه ملكان يقعدانه فيقولان ما كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم। सही बुखारी, ये सही बुखारी किताब उल जनाइज को उठा के देख लें, हदीस नंबर 1308 जाके मुताला कीजिए, फिर किताब उल जनाइज में हदीस नंबर 1673, सही मुस्लिम किताब उल जन्ना व सिफत नईम हा, फिर अबू दाऊद में भी है, नसाई में भी, अहमद बिन हम्बल, सारी कुतुब सिहा में यह हदीस, और बुखारी और मुस्लिम की मुत्तफ़क अलैह। अगर मुत्तफ़क अलैह हदीस कुछ और बताए और निचले दर्जे की कुतुब हदीस उससे मुख्तलिफ मजमून बताए और तत्बीक न हो सके तो किसको इख्तियार किया जाएगा।
متفق علیہ کو. درست قاعدہ ہے نا, یہاں تطبیق ہے, آگے چلتے ہیں. مگر امام بخاری نے روایت کیا کہ حضور علیہ السلام نے فرمایا, بندے کو جب قبر میں رکھ دیا جاتا ہے اور اس کے دفنانے والے جب چلے جاتے ہیں, انہو لیسمعو قرآن عالم, عام میت بھی واپس جانے والوں کی جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. یہ متفق علیہ حدیث کے الفاظ ہیں, انہو لیسمعو قرآن عالم, پلٹنے والوں کے جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. ہم جھگڑے کرتے پھرتے ہیں, خدا کا خوف ہونا چاہیے. عام میت پلٹ کے جانے والوں کی جوتوں کی آہٹ سنتا ہے. آپ کہتے ہیں اولیاء قبروں میں آپ کا سلام نہیں سنتا. ہم کس چکر میں, ہم نے عقیدے کہاں سے لیے ہیں, ہم نے کیا ڈھونگ رچا رکھا ہے. آقا فرماتے ہیں عام میت سنتا ہے قبر میں لیٹا ہوا جوتوں کی آہٹ. اگر ہم سمجھیں کہ اولیاء اور صلحاء جو عام میت سے اونچے درجے, وہ قبر پہ آنے والوں کو نہیں سنتے, یہ عقیدہ کہاں سے آ گیا؟ جب لوگ مر جاتے ہیں تو فرشتے آ کے اٹھا دیتے ہیں اور بٹھا کر پوچھا, ما کنت تقول, کانا یکون جب مضارے پر آتا ہے تو ماضی استمراری کا فائدہ دیتا ہے. یہ نہیں پوچھا جائے گا جب قبر میں پردے اٹھا دیے جائیں گے اور چہرہ مصطفیٰ سامنے ہوگا, ملائکہ کے ہاتھ میں گرز ہوں گے کہ کیا جواب دے پاتا ہے یا نہیں. جب چہرہ مصطفیٰ سامنے ہوگا تو ہر بھولے ہوئے کو بھی سبق یاد آ جائے گا, پتا چل جائے گا یہ تو مصطفیٰ ہے. چونکہ شان آشکار ہو جائے گی, تو فرمایا یہ نہیں پوچھنا کہ ان کے بارے میں عقیدہ کیا ہے, یہ نہیں پوچھنا. فرشتوں پوچھنا, ما کنت تقول, جب تقریر کرتا تھا جامع مسجد میں ممبر رسول پر تو تب کیا کہتا تھا؟ جب جلسے کرتا تھا اور ذکر آتا تھا میرے مصطفیٰ کا, ما کنت تقول, گلے پھاڑ پھاڑ کر تب کیا کہتا تھا؟ جب کتابیں لکھتا تھا تو میرے محبوب کی شان میں کیا لکھتا تھا؟ یہ نہ بتا کہ آج تو آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, کل نہ مانیں گے, قیامت کو اگر مان گیا, ارے جب چہرہ مصطفیٰ سامنے ہوگا. دونوں ہاتھ اٹھا کے سیدی و مرشدی, ارے سیدی و مرشدی. تو فرمایا یہاں تو جب کوئی اور شے نظر نہیں آئے گی سوائے دو فرشتوں کے جو پوچھ رہے ہیں, اور چہرہ مصطفیٰ سامنے ہوگا, تو پھر تو سب عقیدے کی سمجھ آنی ہے. پھر کیسے انکار کرو گے؟ پھر تو سب سیتے ہو جائیں گے. فرمایا آج کا سیتا ہونا قبول نہیں ہے, آج پہچان لو قبول نہیں ہے. بتا وہ زندگی بھر کیا کہتا, کیا کہا کرتا تھا؟ ما کنت تقول, تقریریں کرتے ہوئے حضور کی شان, گول کر کے آگے گزر جاتا تھا یا رک کے کھول کھول کے بیان کرتا تھا؟ جب شان مصطفیٰ, عظمت مصطفیٰ, رفعت مصطفیٰ, مقام مصطفیٰ, جب حضور کی شانوں کا, آپ کے رخ و رخسار کا, میرے محبوب کے گیسوؤں کا, میرے محبوب کے چال چلن کا, میرے مٹھن کا, میرے محبوب کے حسن کا, جمال کا, کمال کا, عظمت کا جب تذکرہ آتا تھا تو تیرا چہرہ کھل اٹھتا تھا یا مروڑا جاتے تھے. جب میرے محبوب کی نعت پڑھی جاتی تھی, جب میرے محبوب کی نعت پڑھی جاتی تھی, جب میرے محبوب کی عظمت کے تذکرے ہوتے تھے, اس وقت تیرے چہرے کا رنگ کیسا ہوتا تھا؟ کھلتا تھا یا پیلا ہو جاتا تھا؟ اور جب خطاب کرتا تھا حضور کی شان میں, ایسے دو چار جملے بول کے گزر جاتا تھا یا ساری رات اسی پر لگا دیتا تھا؟ ما کنت تقول فی حق ہذا الرجل لمحمد, بول کیا کہا کرتا تھا؟ وہ عقیدہ پوچھا جائے گا جو اس دنیا میں رہا. تو فرمایا پھر مومن بتائیں گے کہ یہ حضور ہیں,
اور باقیوں کو تعریف. یہ متفق علیہ حدیث بخاری مسلم کی. امام بخاری مسلم کا عقیدہ یہ ہے کہ ایک ہی سوال ہوگا, فرشتے کہیں گے چھوڑ باقی گلاں نوں, اے دس اس سونے دے بارے چ کی آکھنا ہوں دنیا چ, وہ باقی تبلیغاں تیریاں سن لواں گے, وہ ساری تبلیغاں تیری تقریراں تیری تبلیغاں تیری کتاباں تیرے مدرسے سارے دیکھے جان گے, پہلے دس اس سونے دے بارے چ کی آکھنا. ما كنت تقول في هذا الرجل لمحمد صلى الله عليه وسلم, یہ صحیح بخاری کی حدیث ہے. یہی حضرت انس بن مالک, بے بس مانتا تھا, بے کس مانتا تھا, یا مختار کل مانتا تھا, صرف بشریت میں گھسا رہتا تھا اور پریشان رہتا تھا, یا اس سے آگے بھی کچھ نظر آتا تھا مصطفیٰ کی شان کا, نورانیت کو, میرے محبوب کی شان کیا مانتا تھا, کہ علم تھا نہیں تھا, اسی گورکھ دھندے میں رہتا تھا, یا ساری کائنات ما کان و ما یکون کے علم محبوب کے قدموں میں تھے. کیا بیان کرتا تھا شان میرے مصطفیٰ کی. جب ان کی ولادت کا دن آتا تھا تو منہ گھسیڑ کے بیٹھ جاتا تھا مروڑ کر, یا چہرہ کھل اٹھتا تھا, آج میرے مصطفیٰ کے میلاد کا دن, تمہارے بیٹے کی ولادت کا دن آئے تو خوشیاں مناتے تھے, جب میرے مصطفیٰ کی ولادت کا دن آتا تھا تیرے چراغ بجھ جاتے تھے یا چراغا ہوتا تھا. ما كنت تقول في هذا الرجل محمد, ساری زندگی مصطفیٰ کے ترانے گانے میں گزری ہے یا تنقید کرنے میں گزری ہے, عمر بھر مصطفیٰ کے ڈنکے بجانے میں گزری ہے یا بخیلی اور کنجوسی کرنے میں گزری ہے. فرمایا جب یہ طے ہو گیا کہ مسلمان ہے تو فرشتو جب مسلمان کا پتہ چل جائے کہ یہ میت مسلمان کی ہے اور کچھ نہ پوچھو, فقط مقام مصطفیٰ کا پوچھو, بس کیا عقیدہ, اور وہ بھی پوچھو کیا کہا کرتا تھا. فرمایا پہچان لو, وہ جو کہتا تھا آقا علیہ السلام کو اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, بات اس نے بھی اللہ کی تھی مگر یہ خبر نہیں تھی کہ کر کس کو رہا ہے. اللہ کے ادب میں کمی نہیں تھی, چونکہ بارگاہ مصطفیٰ میں بھی بات اللہ کی کر رہا ہے, اتق اللہ, اللہ سے ڈرو. اور کس پر کہا, جب آقا نے فرمایا کہ میری امانت پہ شک کرتے ہو مجھ پر, میں تو وہ ہوں جس کے پاس رات اور صبح و شام آسمان کی غیب کی خبریں آتی ہیں اور میں غیب کی آسمانی خبروں کا امین ہوں. جب آقا نے فرمایا آسمان کی غیبی خبروں کا امین ہوں, تو آسمانی غیبی خبروں کی بات کی تو اس کی رگ پھڑک اٹھی, اس نے کہا اتق اللہ, اللہ سے ڈرو. یعنی آقا علیہ السلام کے اس علم وسیع کا قائل نہیں تھا, اس علم ہماگیر علم کل کا قائل. جب کہا نا کہ صبح و شام آسمانوں کی غیبی خبریں آتی ہیں, میں تو علم الہی کا امین ہوں اور تم مجھے دنیا کی امانتوں میں شک کرتے ہو, اس پر اس کی رگ رگ توحید پھڑک اٹھی, اس کی رگ توحید پھڑک اٹھی, کہتا ہے حضور کو اتق اللہ, اللہ سے ڈرو, اعدل, عدل کرو. جب یہ کہا تو سیدنا فاروق اعظم اٹھے, عرض کی یا رسول اللہ اجازت دیں اس منافق کا سر قلم کر دوں. میں بخاری مسلم کی متفق علیہ حدیث سنا رہا ہوں آپ کو, متفق علیہ. فرمایا نہیں. ایک حدیث میں خالد بن ولید اٹھے, فرمایا آقا مجھے اجازت دیں, ادرب عنق ہذا المنافق, میں اس منافق کی گردن قلم کر دوں. فرمایا نہیں, لوگ کہیں گے مسلمان مسلمان کو مارتے ہیں, اس کی پشت میں سے ایسے لوگ پیدا ہوں گے. اور صحابہ کرام سے کہہ رہے ہیں, صحابہ سے, کہ تم اپنی نمازیں ان کی نمازوں کے مقابلے میں حقیر جانو گے, اتنے نمازی ہوں گے کہ تمہاری نمازیں کم لگیں گی. تو نمازوں کی کثرت ہے, اتنے روزے رکھیں گے تمہارے روزے کم لگیں گے, اتنی تلاوت قرآن کریں گے کہ تمہیں تلاوت قرآن کم لگے گی. اور عبداللہ ابن عباس فرماتے ہیں راتوں کو تہجد میں کھڑے کھڑے ان کے ہاتھ سوکھ گئے تھے, ٹہنیاں نظر آتی تھیں, قیام لیل کرتے تھے, غیرت تھی, دین میں تعمق تھا, سختی تھی, شدت تھی, سب کچھ تھا. نماز, روزہ, تلاوت قرآن, نماز شریعت کی پابندی, اس کے اوپر سختی, شدت و تعمق, کچھ بھی بچا نہ سکا, فقط ایک بارگاہ مصطفیٰ میں سوئے ادب تھا, سب کچھ تھا, ایک ادب مصطفیٰ نہ تھا. نماز بھی تھی, روزہ بھی تھا, حج بھی تھی, زکوٰۃ بھی تھی, قراءت قرآن بھی تھی, تلاوت بھی تھی, داڑھی بھی تھی, منڈا ہوا سر بھی تھا,
शलवार पे ये चादर भी पिंडली से ऊपर थी, सब कुछ सर से पांव तक पूरा नमूना था शरीयत का। सिर्फ एक चीज न थी, हयाए रसूल न था, अदब रसूल न था, बारगाह मुस्तफा की पहचान न थी, मुकाम मुस्तफा का शऊर न था। वो हुजूर से करता है, और फिर हदीस के लफ्ज हैं, वो फिर पुश्त करके हुजूर की तरफ चल पड़ा। पुश्त, हदीस बुखारी के लफ्ज हैं, पुश्त करके चल पड़ा। ये समझ न थी कि हुजूर की तरफ पुश्त करते हैं या नहीं करते हैं। अरे काबे की तरफ पुश्त हो जाए तो कोई हर्ज नहीं, मुस्तफा की तरफ पुश्त हो जाए तो ईमान जाता रहता है। जब पुश्त करके चल पड़ा तो आका ने फिर उसकी तरफ इशारा किया, इसको पहचान लो, इसकी नस्ल से ऐसे लोग आएंगे जिनमें नमाज रोजे और इबादत की कोई कमी नहीं होगी। तो कमी किस शय की होगी? सिर्फ मोहब्बत व अदद मुस्तफ़ा की, मुकाम मुस्तफ़ा की पहचान नहीं होगी। फरमाया वो दीन से खारिज होंगे जैसे तीर शिकार से खारिज हो जाता है। तो अगर मुकाम मुस्तफ़ा की मारिफत न रही, कोई शय काम नहीं आएगी। और अगर मारिफत मुकाम मुस्तफ़ा हो गई और हुजूर के इश्क और मोहब्बत और अदब का शऊर मिल गया, कई कमियाँ पूरी हो जाएंगी। जिस मजमून पर ताकीद और जोर कुव्वत डालनी हो और सुनने वालों को झंझोड़ना हिलाना हो और ताकत जाहिर करनी हो, वरफा ना, फिर वो हम का लफ्ज इस्तेमाल करता है। तो फरमाया वरफा ना, हमने बुलंद किया। महबूब का जिक्र, महबूब की शान। अब ये हमने इसलिए कहा कि वो चैलेंज कर रहा है, अगर हमसे कोई बड़ा है तो घटा के दिखा दे। हम हैं बुलंद करने वाले, और हमने अलल इतलाक बुलंद कर दी मुस्तफ़ा की शान, कि किसी शय से मुकाबला ना रहा। और जब अलल इतलाक बुलंद कर दिया, वरफअना लका ज़िक्रक, और मुकाबले में कोई शय ना रखी, तो गोया कुल आलम खल्क से भी बुलंद हो गई हुजूर की शान, आलम अमर से भी बुलंद हो गई हुजूर की शान, आलम मका से भी बुलंद हो गई हुजूर की शान, सिदरतुल मुंतहा से बुलंद हो गई हुजूर की शान, अर्श मुअल्ला से बुलंद हो गई हुजूर की शान, और आलम ला मका से बुलंद हो गई हुजूर की शान, काबा कौसैन से बुलंद हो गई हुजूर की शान, सुम्मा दना से बुलंद हो गई, फतदल्ला से बुलंद हो गई, काबा कौसैन से बुलंद हो गई। और फरमाया औ अदना, इतनी बुलंद की कि उसकी कोई हद ही न रही। जब रब ने हुजूर की शान की कोई हद मुकर्रर नहीं की सिवाय एक हद के, कि खुदा खुदा रहा, मुस्तफ़ा मुस्तफ़ा रहा। वो खालिक हैं हुजूर मखलूक, वो माबूद हैं हुजूर अब्द, वो मुहिब है हुजूर महबूब, वो मुरसल हैं हुजूर मुरसल। इस फ़र्क अहदियत और फ़र्क अबदियत के सिवा कोई और फ़र्क न रहा। सो जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल, अल्लाह और उसके रसूल को खुदा बनाए, वो भी काफिर। जो रसूल को खुदा बनाए, बोलिए, वो भी काफिर, और जो रसूल को खुदा से जुदा बनाए, वो भी काफिर। तो जुदा बनाए, वो भी काफिर। रब ने औदना कह के हदें उड़ा दी और फरमाया कि अलल इतलाक शान बुलंद है। लोगो, बस हुजूर को खुदा ना जानो, हुजूर को खुदा ना जानो, पर खुदा से जुदा भी ना जानो। ये अकीदा ये सही है। जितनी चाहो शाने बुलंद कर लो, आप और हम, हमारे जहन, हमारी जुबानें, शाने, तज़करे, अल्फाज खत्म हो जाएं, तब भी हुजूर की शान से कम रहेंगे। हमने क्या बढ़ाना है? बढ़ा तो सिर्फ खुदा सकता है, उम्मती हुजूर की शान को नहीं बढ़ा सकता। वो पहले इतनी बुलंद है। नीचे होने वाला, जो नीचे हो, वो ऊपर वाले को क्या बढ़ाएगा? हाय हाय हाय, जो खुद नीचे है, क्या जुमला कहा, जो नीचे है वो अपने से ऊपर वाले को क्या बढ़ाएगा? अरे उसकी तो दिमाग, फहम, इल्म, जिक्र, बयान भी नहीं पहुंचता उस बुलंदी पर जिस पर पहले मुस्तफा हैं। हमने क्या बढ़ाना है? बढ़ाया उसने है, और जिसको खुदा बढ़ा दे उसे कोई घटा नहीं सकता। लिहाजा मुकाम मुस्तफा का माना ये है कि तुम ज़ात खुदा से न जुदा हो न खुदा हो, अल्लाह ही को मालूम है क्या जानिए क्या हो। इस तरह आका अलैहिस्सलाम के इश्क, मोहब्बत, अदब, ताज़ीम, तौकीर के ताल्लुक में और मुकाम मुस्तफ़ा की मारिफत में इस तरह जुड़ जाओ, दुनिया और आखिरत में हर जगह खैर होगी। इस अकीदे में कमज़ोरी रह गई, कोई शय कबूल नहीं होगी, हर शय खवारिज की तरह रद्द कर दी जाएगी।
اللہ رب العزت ہماری اس مجلس کو قبول کرے اور ہمیں حضور کے ترانے گانے میں, حضور کے ترانے اور نغمے الاپنے میں زندگی گزرے, اور قبر میں بھی جائیں تو حضور کے نغمے الاپیں, اور قیامت کے دن بھی حضور کے نغمے الاپیں. اللہ پاک اس شان کے ساتھ ہمیں عقیدے کی اچھائی عطا کرے. وما علینا الا البلاغ.